खराटे क्यों, गले की ढीली, टिश्यूज में हवा का कंपन, 50 से 100 डेसिबल का शोर, 45% लोग खराटे लेते हैं, 25% को स्लिप एपीनिया, मोटापा, शराब या टॉन्सिल ब्लॉकेज हवा रोकते हैं। 2017 स्टडी खराटे दिल के दौरे का रिस्क 34% बढ़ाते हैं। भारत में 20% पुरुष, 10% महिलाएं प्रभावित। 2 लाख साल पहले शायद दुश्मनों को डराने का हथियार, मगर रहस्यमय कपन के खराटे से फॉल्ट है या प्रकृति का अलार्म सिस्टम। सच डिकोड करो, कमेंट में धमाल मचाओ, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।